नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनीष शर्मा और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल शाइनिंग इंडिया पर। दोस्तों, आज के वीडियो में जानिए मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में स्थित एक रहस्यमय किले के बारे में। कहते हैं इस किले का निर्माण रामायण काल में भगवान श्री राम के द्वारा करवाया गया था। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। लेकिन हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो बनाते रहते हैं। दोस्तों, बांधवगढ़ यूं तो टाइगर रिजर्व होने के कारण प्रसिद्ध है, पर यहाँ के किले से दिलचस्प किस्सा जुड़ा है। कहते हैं कि भगवान श्री राम ने लंका से लौटकर लक्ष्मण जी के लिए यहाँ एक किला बनवाया था। दोस्तों, वर्तमान में किले के आसपास जंगलों में टाइगर और दूसरे खतरनाक जानवर घूमते हुए दिखाई देते हैं। किले में पत्थरों से बनी भगवान विष्णु की दिव्य प्रतिमा यहाँ के आकर्षण का प्रमुख केंद्र है। दोस्तों, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है। यहाँ स्थित एक प्राचीन मंदिर में भगवान श्री राम और लक्ष्मण जी की मूर्ति है, जिनकी आज भी पूजा की जाती है। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ स्थित प्राचीन किले में आपको वामन अवतार, शेषशाही, मत्स्य अवतार, नरसिंह अवतार की खंडित प्रतिमाएं भी देखने को मिलेगी। दोस्तों, बांधवगढ़ में मौर्य, माघ, वाकाटक, सेंगर, कलपुरी और बघेल राजवंशों ने शासन किया है। दोस्तों, सन 1617 में बघेल राजा विक्रमादित्य सिंह अपनी राजधानी रीवा ले गए थे, जो यहां से 130 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसके बाद ये किला और यहां के आसपास का इलाका सब खंडर हो गया। बाद में बघेल राजाओं ने यहाँ के पेड़ों को काटने की मनाही करवा दी, जिससे यह स्थान धीरे धीरे जंगलों में तब्दील हो गया। सन 1935 तक यह किला ठीक ठाक अवस्था में था। उसके बाद रखरखाव नहीं होने की वजह से यह निरंतर अवशेषों में बदलता ही चला गया। सन 1968 में यहाँ नेशनल पार्क बना और 1972 में यहाँ टाइगर प्रोजेक्ट आ गया। इस रिजर्व पार्क में मध्य प्रदेश के सबसे ज्यादा टाइगर हैं। किसी समय इस किले के कारण प्रसिद्ध ये जगह आज जंगलों और टाइगर के कारण प्रसिद्ध है। दोस्तों, ये प्राचीन किला प्रतीक है हमारी सदियों की परंपरा के आभास का। ये किला प्रतीक है हमारे पौराणिक इतिहास का। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद और आभार। जय हिंद, जय बांधवगढ़।